सूझेगा तो पता चलेगा ना, पेन का टाइप। फील तो हो ही रहा है ना कि दर्द खाने होती पीने है। में दिक्कत, सांस लेने में दिक्कत, गला छील दिया और खांसी नहीं चाहिए। अब पूरी रात और पूरे दिन ही अगर ऐसे खांसोगी तो कैसे चलेगा। उनसे ही मिला है मुझे, कह दिया मैंने। और तो फीवर चेक कर लो। फीवर तो मुझे फील नहीं हुआ, पर हो रहा हो तो पता नहीं। सिर दर्द कम है बिल्कुल, अभी भारीपन है, मतलब दर्द नहीं है। वो जो हाथ लगा के बता रहा था। वो वाला तो नहीं है अभी। कमर दर्द सीने में भी कम हो गया दर्द, हल्का फुल्का और है। वो क्या? सीने वाला दर्द, चेस्ट। कम है थोड़ा। अच्छा, पर मैं तो बैक की पूछ रहा था पहले। बैक और ये सब कम है मतलब। अच्छा ठीक। अभी है क्यों, करके देखो। अब भी नहीं रहता ये, जब होता है तो फिर जब तक दवाई नहीं लो ना, ये थमता ही नहीं, चाहे 10 दिन लो चाहे 20 दिन हो, ऐसे चलता ही रहेगा। अभी अभी था क्या आप जब आए थे मेरे पास? अभी तो पूरा शरीर भारी था, सिर्फ एक पर्टिकुलर जगह नहीं। पर ये चीज़ मेरे को 10 दिन से हो रही थी, मैंने बताया था ना, और दवाई भी ली थी कहीं से। सही है ना? बोलो। हाँ हाँ हाँ, 1 बजे देनी है, वो बात करेंगे मुझसे जो मैं बता दूँ। 1 बजे वो अपनी तबीयत बताएंगे, कल से बेटर है या बुरी है, तो मैं बता दूंगा उस समय। ठीक है, दे दो। हाँ हाँ हाँ, परफेक्ट परफेक्ट। अभी 12 बज रही है, दे दो, 1:30 बजे तक मुझे बता देना। एक अभी दे दो और एक 10 मिनट बाद दे देना। हाँ, दो दे दो। मैं थक जाती हूँ खांसते खांसते, फिर ऐसे आवाज़ आने लग जाती है। पेन इन राइट चेस्ट गोइंग अपवर्ड, लाइंग ऑन राइट साइड। सीधे हाथ सोने पे दर्द होता है। अभी कम है, बिल्कुल कम है। हाँ, पेट बताओ। क्या? पेट। पेट में दर्द? हम्म, पेट खराब था ना, मोशन कॉन्स्टिपेशन। हाँ पेट खराब अभी भी है, या तो शायद मैं खा नहीं रही हूँ इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है अभी तो। अच्छा, क्या लग रहा है आपको? लग रहा है जो चाहिए मुझे। अब जितना वो, मैंने सुबह उनको यही बोला कि पेट खराब, बोले कुछ खाएगी तो भाई पेट से बाहर आएगा ना, कुछ नहीं खा रहे हो तो क्या नहीं तो लगेगा। आपकी फीलिंग बोलो ना। मोशन जाने का लग रहा है बार बार तो? कुछ भी नहीं लगता है मुझे तो। मतलब मोशन जा रहा है, मोशन हो रहा है, आप ओके हो तो फिर क्या खराब है? अब भी नहीं लग रहा इन दिनों, इससे पहले लगता था कि मैं फ्री होके भी फ्री नहीं फील हाँ करती थी। वही वही, वो तो समझ लो, पुरानी बात है। अभी अभी मतलब आज तो इस ठीक है। बीमारी से पहले के हाँ टाइमिंग की बात बता रही हूँ। दोनों के साथ, तो मुझसे तो नहीं हो गया है, ये हो गया है, लाइट डिस है, नाक बह रही है। नाक किसकी बह रही? नाक तो अथर होके बह रही थी ना। नाक से हो। नाक बंद है दोनों ही। नाक से घेर है क्या? हिंदी में फटाफट जल्दी में लिखते हैं। ठीक है, तो अभी वो सारी स्टेट जो उससे बाहर है और खांसी परेशान है, ये बोल रहे हो आप? वीकनेस है। वीकनेस है। मुझे लगता है कि सिर्फ खांस खांस के मैं थक जाती हूँ। थक जाती है। ऐसे तो खाई नहीं है आपने? वेरी गुड, वेरी गुड। एक बार आ दो। परसों तो बीपी भी गड़बड़ था ना आपका, नापा फिर दोबारा आपने? बीपी कहीं सही पे? था, अपन ने नापा था ना बीपी, यहाँ पे क्या आया था, लिखा था मैंने पीछे। पल्स का पता है 133 कुछ हाँ, थी ना पल्स। पल्स वॉज आई।
और मैं ठीक भी हूँ और नहीं भी हूँ, ऐसी वाली फीलिंग है अभी मुझे। हाँ मतलब मैं चाहती हूँ मैं उठ के काम कर लूँ पर हिम्मत नहीं हो रही। खांसी सही कर दो। वीकनेस है ना। हाँ ये गला, ये हाँ, बोलो। बहुत दर्द हो रहा है ये। दर्द बहुत है गले। टच विथ टच तो करके दिखा रहे हो, अंदर की तरफ तो बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है छिल गया पूरा, ऐसे फील आ रहा है। गला खांसी जैसे छिल गया, नहीं दिखा क्या छिल गया। नहा कब सकती हो? कल अगर बुखार नहीं आएगा तो ठीक, अभी नहीं, ठीक कर दो मुझे, बीमार नहीं रहना। कुछ खाते ऐसा लगता है वोमिट हो जाएगी, इसलिए खाया ही नहीं जा रहा। अच्छा फील्स नोजिया। हुई भी थी, यहाँ से जाने के बाद हुई थी, या फिर मैं आई जब बताया था क्या मैंने? उल्टी के लिए हाँ नहीं, कोई उल्टी नहीं है अभी तक तो। हाँ, तो यहाँ से जाने के बाद दवाई लेने के बाद की बात है हुई, और ऐसी हुई ना कि कंट्रोल ही नहीं हुआ, मतलब पूरे कमरे में और ऐसे हो गया था। जाने के बाद हुआ है दवाई लेने एक बार, एक ही बार हुआ। उसी की बात सही हुआ। क्या क्या फंसा के रख रखा है ना अपने गले में। पता नहीं, ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं जैसा अब हो गया है। इतनी बुरी खांसी कभी नहीं हुई। सूखी खांसी है ना। ये सूखी कहाँ है, कफ निकलता ही नहीं है मेरे। वही मैं तो कितना ही सूखी ट्राई करूँ, बाहर फील आता है कफ आ रहा है यहाँ पे, बट मैं निकाल ही नहीं पाती हूँ, या तो मुझे निकालना नहीं आता है, पता नहीं क्या, यहाँ तक आके वापस अंदर चल जाता है। अच्छा, आप ये बार बार मुझे पिछली बार बोले थे ऐसा कभी नहीं हुआ, ऐसे कभी बीमार नहीं हुई, ये खांसी जुकाम तो है नॉर्मली। इतना ऐसा यहाँ ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल मतलब मर ही जाएंगे अब तो अपन। अभी भी है क्या मरने की फीलिंग? तो परसों में तो थी। नहीं, ऐसी फीलिंग नहीं है, बता रही हूँ परसों इतनी तो जकड़। टीवी की फीलिंग थी ना आपकी। नहीं तो मतलब क्या ऐसा क्या लग रहा है जैसा कभी नॉर्मल खांसी जुकाम ये मेरे हिसाब से थोड़े परेशान हो आप। किसी को इंटेंसिफाई होता है, किसी को खेल खेल में सही हो जाता है। ये खेल खेल वाला तो बहुत बार हुआ है, ये हाँ। वैसा नहीं है। ये फील आता है अंदर से ही कि ये वैसा नहीं है, ये अलग है। अलग है। यहाँ कभी दर्द नहीं हुआ, यहाँ से इतना ऐसा लग रहा है बांध दिया, क्या हो गया ये। बांध दिया। सांस तक की आवाज़, ये कैसी आवाज़ है, देखो ऐसी कोई आवाज़ आती है क्या कभी? नहीं, कल से परसों से काफ़ी बेटर है चेहरे पे, तो ये खांसी से आप परेशान हो और ये एक जुकाम और बुखार जाने का एक हल्का सा फेनोमेनल है, खांसी होती है सबको, बाकी कोई बात नहीं, सही हो जाओ, मतलब ये बीमारी नहीं, खांसी जुकाम बुखार से ही होता है ना। के गला छिल गया, कह रहा बीमारी नहीं है। अरे भाई बोल है कि यार, और कह रहा बीमारी नहीं है, तक क्या आई है। आई मीन लाइक ऐसा नहीं है कि वही अभी डायग्नोज कराए बहुत सीवियर है, ऐसा कुछ नहीं है। परसों से ये खांसी क्या होता है, एक सुधार का खेल होता है, जैसे ना जैसे बुखार के बाद पसीना आता है तो हम कहते हैं ना उतर गया बुखार, ऐसे खांसी जब रहती है ना लास्ट में एक्यूट के बाद हल्की खांसी रहती है 3 से 5 दिन में ठीक हो जाती है। पर मैं जैसे सीवियरिटी हो रही ना आपको, इससे मतलब ये अभी जो कोई ऐसी हो है ना, फिर भी ठीक है, कभी कभी तो खांसता का तो ऐसे हो जाता है, ये क्या हो रहा है। फिर आवाज आती है पड़ोस।